हेलो। आवाज दोबारा। हाँ भैया नमस्ते। हाँ कैसे हो आप? अच्छी हो ना? पास में लो, गाड़ी मत लो, गाड़ी की टेंशन ना हो। हाँ चलो ठीक है। सबकी लो, सबकी। बट क्या है कि मम्मी आपसे बात करने के लिए कह रही थी, थोड़ा बात कर लो। हाँ पापा नहीं है घर पे, मम्मी है, मम्मी से बात कर लो आप, बहुत जल्दी से बात कर लो, बात कर लो। अब अम्मी बन के। हाँ लल्ला ठीक ठाक है, मैं मरीज पड़ जा, नया साल मुबारक हो तुझे। तुझे ही मुबारक हो, तेरे तिल्ली फेफड़े गुर्दे बटकलेली सभी को मुबारक हो मेरे लाल। हाँ अब भैया मैं क्या गिफ्ट लाऊं मेरे लाल? गांधी जी बड़े छप छप का आंकड़े लल्ला, 500 के नोटों में, 1000 के नोटों में देख नहीं ना मिल रहे। अरे मुझे तो बड़ा ही प्यार था गांधी जी से लल्ला, मैं ये क्या बताऊं मेरे लाल। जिस दिन से पान की दुकान पे गई हूँ, पान का नोट नहीं चुरा कर दे दिया, 500 का नोट नहीं चुरा कर दे दिया, 1000 का नोट नहीं चुरा कर दे दिया, उसी का होता है जनक। मैं मरी पड़ जा, 500 का नोट नहीं चुरा कर दे दिया लल्ला, तो मेरे 100 का नोट लाई हूँ बड़ी मुश्किल से। ओ आप नकल उन्हें न दिया, 100 का नोट देखा तो भैया अपना हाँ तो लल्ला मैं कह रही थी क्या मुझे हंगे अगर कब्बाली उब्बाली या मुकाबला का प्रोग्राम करवाना हो तो लल्ला मुझे जरूर बुलाइए। हाँ भोजपुर में रहूँ, मुरादाबाद के पास में भोजपुर ना। हाँ मेरा लोना समझ ले, कब्बाली का सुपर हिट प्रोग्राम करा है मेरा। हाँ ले एक आध शेर सुन ले मैं ढूंढिया सर। हेलो। हाँ भैया मैं कह रही थी कि देखकर मेरी चढ़ती जवानी लाइन में ही अभी से खड़ा है। देखकर मेरी चढ़ती जवानी लाइन में अभी से खड़ा है, और लड़कियां इसको चुनती नहीं इसलिए कम वक्त मेरे पीछे पड़ा है।